तुम अपने रब की तरफ बुलाओ, हिकमत, नसीहत और अच्छी बहस के साथ इन रबों का हुआ आलम बे मंजल्ला सबीली ही वो आलम बे मुहतदीन बेशक आपका रब बेहतर जानता है उनको जो भटके हुए हैं और जो हिदायत पर हैं। यहां इदाई के लिए तीन चीज़ों का होना ज़रूरी है एक वो हिकमत के साथ रब की तरफ बुलाया करे दूसरा अच्छी नसीहत के साथ अच्छी तदबीर फिर अच्छी नसीहत और फिर अगर बहस करनी हो तो वो बहस का अंदाज़ भी इतना प्यारा हो कि आपके मुखालिफ को बुरा ना लगे इस अंदाज़ से इल्मी बहस हो वो इस्लाह बराय असलाह अच्छी है इसलाह ब्राय तनकीद ये खतरनाक चीज़ है और इसी सूर नाहल की दरमियान में एक आयत है आयत नंबर छियासठ उसमें अल्लाह फरमाते हैं इनकम फ़िलानाम इस आयत इस सूरत के दरमियान में अल्लाह ने दाई के लिए खुद बताया कि देखे मैं भी लोगों को कितने प्यार से हेकमत से बुला रहा हूँ और निशानी और वसीयत और नसीहत और मिसाल कितनी प्यारी थी फरमाया इन नलगुम फिलड़ा में लाइबरा तुम्हारे लिए चौपाइयों में भी इबरत है और वो क्या इबरत है फरमाया हमने तुम्हें दूध पिलाया हर जो मादा जानवर में आती है जैसे बकरी गाय भैंस ऊंटनी, फरमाया इन नलकों फल में लाइबरा तुम्हारे लिए चौपाइयों में भी हमने इबरत रखी हुई है तुम जरा गौर फिक्र करो बाज़ुल माला लिखते हैं अगर अल्लाह ने इंसान को अक्ल इतनी प्यारी चीज दी है कि नबियों की भी शायद जरूरत ना पड़ती अगर ये मतलब से इस दीन को देखता शरीयत को देखता तो अल्लाह फरमाता हैं सूरह नाल की 66 नंबर आयत में तुम्हारे लिए चौपाइयों में मैंने ऐसी इब्रत रखी है अगर तुम गौर फिक्र करो तो शिर्क से भाग जाओ फरमाया नुस्खे को मेून ही फरमाया और ये खून की रग है, है। दरमियान से खूबसूरत पाकिजा लजीज दूध निकाल के तुम्हारे हाथों में लाता हूँ उस दूध में कभी तुमने गोबर की बू भी नहीं देखी खून की आमेज भी नहीं देखी वो पाकिजा ठंडा और लजीज दूध तुम्हारे हाथों में आता है अल्लाहते चौपायों में मुझे अल्लाह की हमतें देखो तदबीरें देखो वो कौन है जो एक ही किस्म के चारा खाने की खाने की वजह से उस गाय उस बकरी उस जो है भेड़ उस ऊटनी में भैंस में अल्लाह कैसे दूध को प्यारा बना देते हैं और वही अल्लाह है जिसने हमें कहा कि शिरक नहीं करे इन न शिरका नजीम शिरक बहुत बड़ा जुल्म है उससे बड़ा जुल्म कायनात में नहीं है इसलिए आप कोई भी गुना लेकर अल्लाह के दरबार में जाएंगे माफी का इम्कान है अल्लाह माफ कर देंगे लेकिन शिरक अल्लाह का कहना है कि मैं शिरक और माफ नहीं करूंगा और ना मुशरक पास माफी का कोई खाना है और मैं पहले भी कई दफा कर चुका हूं आप देखे अल्लाह ने मुशर से नफरत कितनी की है कि नू साम से कहा आप अपने जहाज में हर चीज जानवरों में से उन्होंने सब चीजें उठा ली लेकिन को भी जहाज में रख लिया मुशरक को रखने का हुक्म नहीं दिया सारे दुनिया के मुशरकों को अल्लाह ने तबाह बर्बाद कर दिया खंजीर को रखना गवारा कर लिया उसमें जहाज में लेकिन कहा मुशरकों को जहाज में नहीं चढ़ाना वो तेरा अपना बेटा नू अपना बेटा क्यों नहीं है मैं उसे भी गर्क कर दूंगा तो पता चला अल्लाह को शिरक बर्दाश नहीं है और कोई गुनाह हुआ भी तो अल्लाह बख्श बक्ष, बख्शिश कर देंगे अल्लाह हमें शिरक से भी महफूज रखे जहात से भी महफूज रखे और लोगों को दीन की तरफ बुलाने में ये जो दीन का अल्लाह का प्यारा उसूल है हिकमत बसीरत नसीहत और खूबसूरत बहत के बहस के साथ अल्लाह हमें लोगों को दीन की तरफ बुलाने और हमें दूसरों के लिए आइडियल बनाने वाला बनाए ना कि दूसरों के लिए हमें इबरत बनाए خلاص ردونا الحمد لله